बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन वाला आली मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहजाद और आप देख रहे हैं सरदार गोड जोन। दोस्तों, आज की वीडियो का मौजू है जी कि अगर बकरियों को या बकरों को नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाए तो इसका सस्ता और कारआमद जो है वो इलाज क्या है। दोस्तों, बहुत से ऐसे इंजेक्शन हैं, बहुत से ऐसी मेडिसिन हैं जिससे अगर बकरे को उनका डोज दी जाए तो जो है वो बकरी या बकरा ठीक हो जाते हैं। मगर आज का टॉपिक जो है वो उस फार्मर के लिए है जो बकरों को पाल के बेचना चाहता है या उनसे प्रॉफिट कमाना चाहता है, क्योंकि एक जो फार्मर होता है उसकी कोशिश होती है कि हमारे जानवर पे कम से कम खर्चा हो और जो है वो जो उसका इलाज किया जाए वो कम से कम पैसों का होता और रिजल्ट भी जो है बहुत अच्छे मिले। तो आज की वीडियो जी इसी मौजू पर है। आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो बर वक्त आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, अगर आपके जानवर को नज़ला हो गया है, ज़ुकाम हो गया है या खांसी है तो इसका सबसे पहले तो आपने कोशिश करनी है कि अपने जानवरों को जो है वो एक प्रॉपर माहौल मुहैया करें। एक प्रॉपर शेड होना चाहिए उनके लिए, एक प्रॉपर जगह होनी चाहिए रात के वक्त जो है जहाँ वो रात के वक्त जहाँ उनको सर्दी ना लगे। अक्सर औक़ात क्या होता है जी, दो वजह से नज़ला ज़ुकाम और खांसी होते हैं। ये देखें, ये जानवर इस तरह अगर आपका जानवर कर रहा है या नाक से पानी निकाल रहा है या सांस लेने में उस सांस लेते वक्त उसकी आवाज़ आ रही है, तो आज का जो टॉपिक है वो इसी मौजू पर है। तो ये मैं बता रहा था कि कौन सी किन वजह से जो है वो नज़ला ज़ुकाम और जो है वो खांसी बकरे को हो जाती है। सबसे पहली बात यह है कि जानवर जो है वो रात के वक्त हम उसको एक प्रॉपर शेड नहीं देते, एक प्रॉपर जगह नहीं देते जिसमें वो रात गुजारे या रात के वक्त उसे गर्माइश नहीं मिलती, जिसकी वजह से जब सुबह उसे बाहर निकाला जाता है या उसे बाहर चारा डाला जाता है तो उससे भी जानवर को जो है वो खांसी हो जाती है, ज़ुकाम हो जाता है, नज़ला हो जाता है। उसके बाद जी दूसरी वजह ये होती है कि हम जानवर को जो है वो सुबह यानी 8 से 9 बजे ही सब्ज़ चारा डाल देते हैं। इससे भी जानवर जो है, क्योंकि सब्ज़ चारा जो है वो उसमें त्रेल होती है, शबनम होती है, उससे जानवर को जो है वो आजकल जो है वो नज़ला और ज़ुकाम खांसी का मसला ज़्यादा हो रहा है। इसके बाद ये तीसरी वजह ये होती है कि हम रात पर जो है वो जानवर जो है वो या बकरा है या बकरी है वो एक प्रॉपर शेड में रहते हैं और जब सुबह होती है तो हम अचानक अचानक जो है उसे बाहर निकाल देते हैं। हालांकि होना ऐसा चाहिए कि जैसे ही हम जो हमने तिरपाल वगैरह या कोई जाली वगैरह या अगर जैसे ये मैंने शेड बनाया हुआ है, ये देखिए। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, जब भी मैंने इन्हें बाहर निकालना होता है तो मैं ये जो है ये मैंने चादर वगैरह जो लगाई हुई है ये सबसे पहले मैं 10 से 20 मिनट के लिए जो है वो साइड पे कर देता हूँ ताकि इनका बकरों का और बाहर के मौसम का जो टेम्परेचर है वो बराबर हो जाए। हम क्या करते हैं, अचानक ही गर्म जगह से बाहर ठंडी जगह पे जानवरों को भेज देते हैं। इससे क्या होता है, जानवर को सर्द गर्म हो जाता है, टेम्परेचर लो होने का खतरा होता है और साथ साथ जो है वो नज़ला ज़ुकाम खांसी की भी शिकायत आने लग जाती है। अब दोस्तों बात करते हैं जी, अगर ज़ुकाम खांसी हो गया है तो इसका सस्ता इलाज क्या है। मेरी तजर्बे के मुताबिक जो इसका सबसे सस्ता इलाज है वो है जी ये है जी। अब ये आप बताएंगे कि ये क्या है, तो ये है जी, ये सेफ्रॉन डीएस। ये देखिए मैं भी, ये सेफ्रॉन डीएस है और ये दूसरी टैबलेट है जी, ये पेनाडाल एक्स्ट्रा। अब आपने डोज कौन सी देनी है, डोज आपने ये देखना है कि अगर आपका बड़ा बकरा है या बड़ी बकरी है तो आपने एक टैबलेट सेप्ट्रान की लेनी है और एक टैबलेट आपने पेनाडाल की लेनी है। इन दोनों टैबलेट्स को आपने क्या करना है, पानी में मिक्स कर लेना है। पानी में मिक्स करने के बाद आपने जो सेप्ट्रान है ये थोड़ा सा वक्त लेगी, लेती तो पेनाडाल भी है लेकिन पेनाडाल से भी ज़्यादा ये वक्त लेगी। तो आपने क्या करना है, पानी के अंदर रख के 15 से 20 मिनट पे छोड़ देना है। उसके बाद ये पानी के अंदर मिक्स हो जाएंगे। मिक्स होने के बाद आपने जो जानवर मुतासिर है उसको आपने पिला देना है।
और कोशिश आपने ये करनी है कि जानवर को आपने सब्ज़ चारा नहीं देना। जिस जानवर को ये इशू है उस जानवर को आपने सब्ज़ चारा नहीं देना, क्योंकि सब्ज़ चारा आजकल जो है वो शबनम वाला चारा आ रहा है। या आप ऐसा क्या करें, चारा सब्ज़ चारा लेके उसको तकरीबन जो है वो आधा घंटा या घंटा धूप में रखें। जब वो मुकम्मल तौर पे थोड़ा सा ऊपर ऊपर वाला पानी जो है वो खुश्क हो जाए, उसके बाद आप अपने जानवरों को खिलाएं। इसके बाद जी, अगर आप अपने जानवरों को चाहते हैं कि नज़ला ज़ुकाम खांसी हो ही ना, तो इसके लिए आप हफ्ते में 2 दफ़ा जो है वो इनको कावा लाजमी दें। कावा बनाने की मैंने वीडियो पहले भी डाली हुई है, अब भी बता देता हूँ कि कावा आपने कैसे बनाना है। कावा बनाने का तरीका है जी, आपने 1 लीटर पानी लेना है। अगर मैं ये एक जानवर को बता रहा हूँ, 1 लीटर पानी ले लें, उसके अंदर आपने 2 से 3 लौंग डालने हैं, दालचीनी थोड़ी सी डाल लें। उसके बाद आप सुंड सुंड डाल लें। और साथ में आपने क्या करना है जी, 20 से 30 ग्राम आप उसके अंदर गुड़ डाल लें। पुराना गुड़ मिलता है बाज़ार से, वो डाल लें। उसके अलावा आपने क्या करना है, 1 चम्मच जो है उसमें हालिया डाल लेना। हालिया जो है वो जिस्म को गर्म रखता है, और जो जानवरों की जो है कुव्वत मुदाफ़त जो है उसे काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग कर देता है। तो आपने क्या करना है जी, लौंग ले लेने हैं, हालिया ले लेना है, गुड़ ले लेना है और दालचीनी ले लेनी है। इसका आपने कावा बना के 1 लीटर पानी में डाल के, जब आधा लीटर पानी रह जाए तो अपने जानवर को जो है वो रात के वक्त पिला के किसी गर्म शेड के अंदर या ढके हुए शेड के अंदर आपने उसे बांध देना है या छोड़ देना है। इससे जानवर जो है वो फिट रहते हैं। अब क्या है जी, ये मेरा एक जानवर ये मुतासिर था और एक जानवर जो है वो काली पटखड़ी है। तकरीबन इन दोनों की एज जो है 4-4 माह है। तो ये दोनों जानवर जो हैं वो मुतासिर थे। तो 2 दिन की इनकी डोज हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। जुकाम वगैरह बिल्कुल ओके हो गया है, किसी किस्म की आवाज़ भी नहीं आ रही सांस से। ये देखें, 2 टैबलेट मैंने इससे इस्तेमाल किए हैं और 2 टैबलेट मैंने इससे इस्तेमाल किए। तो आज आखिरी डोज़ है इनकी। अल्हम्दुलिल्लाह, मैं वो चीज़ आपको बताता हूँ जो मैं खुद इस्तेमाल करता हूँ। ये 2 दिन मैंने पहले इस्तेमाल खुद किए हैं, मुझे रिज़ल्ट मिला है, तभी मैं वीडियो बना रहा हूँ। ऐਵੇਂ नहीं किसी की वीडियो से देख के जो है वो उठा के आपको कह दूं कि जी ये इस्तेमाल करें, ये फ़लाँ इस्तेमाल करें। बहुत से भाई ऐसे हैं जिन्होंने कभी बकरी रखी नहीं होती, वही कमेंट बॉक्स में आके कह रहे होते हैं जी ये आपने क्या बता दिया, ये आपने भाई अगर आप 5 से 6 साल बकरियों में गुजारते हैं तो आपको पता चलेगा कि कौन सी चीज़। अब इंजेक्शन भी बहुत आते हैं, तकरीबन 800 से 900 के दरमियान इंजेक्शन भी मिल जाते हैं नज़ला ज़ुकाम खांसी के। तो डॉक्टर्स जब घर आता है तब भी वो 400 से 500 या 600 हज़ार तक भी ले लेता है एक इंजेक्शन का। तो अगर आप खुद फार्मिंग को सीखेंगे तभी जाके आप मुनाफा कमाएंगे। अगर आप सारी ज़िंदगी डॉक्टर पर या महंगी दवाइयों पर ही रहेंगे, तब आप बकरी फार्मिंग से जो है वो मुनाफा नहीं कमा सकते। तो चलें जी, यही हमारी आज की वीडियो का मौजू था। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं एक ऐसी नई वीडियो के साथ। दीजिए इजाज़त। खुदा हाफिज़।